अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारे पास है यह निसान की डाटसन गाड़ी। इसको जो है बम्पर रिपेयरिंग करना है। ये हमारे बंगाली भाई का गाड़ी है, इसको रिपेयरिंग करके देते हैं। देखिए बम्पर रेडी हो गया है, अभी इसको लगा के देंगे माशाल्लाह। ये देखिए हमारा बंगाली भाई है, अभी इसको पैसा लेके फिर इसके बाद इसको गाड़ी डिलीवरी दे देते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।